लगी कहे पुराण श्रुति एक एक सब जाग बार बार सहस्त्र सहस्त्र नृप किए सहित अनुराग हृदय न कछु फल अनुसंधाना भूप विवेकी परम सुजाना करई जे धर्म करम मन बानी वासुदेव यर पीर्त नृप ज्ञानी। राजा के हृदय में किसी फल की कामना न थी। राजा बड़ा ही बुद्धिमान और ज्ञानी था। वह राजा कर्म मन और वाणी से जो कुछ भी धर्म करता था सब भगवान वासुदेव के लिए अर्पित करता था। चढ़ी बरबाजी जीबार एक राजा मिल गया कर सब सजी समाजा विंध्याचल गंभीर बन गयऊ मिर्ग पुनीत बहु मारत भयऊ। एक बार वह राजा, कौन राजा? प्रताप भानु, एक अच्छे घोड़े पर सवार होकर शिकार का सब सामान सजाकर घने जंगल में गया और वहाँ उसने उत्तम उत्तम हिरण मारे। फिरत विपिन निरपदीख बराहु जनु बनु दुरेऊ सह शीघ्र सिराहु। बड़ बधु नहीं समान मुख माही मनहु क्रोध बसउ गिलत नाही। कोल कराल दसन छवि गाई तनु विशाल पिवर अधिकाई। घर घुरात है और पाए चकित बिलोकत कान उठाए। यह जो सुअर भयानक दांतों की शोभा कही गई है उसका शरीर भी बहुत भयानक था और मोटा था। घोड़े की आहट पाकर वह घुरघुराता हुआ कान उठाए चौकन्ना होकर देखता था। नील महीधीर शिखर सम देखी विशाल बराहु चपरी चलऊ है सुकट नृप हाकिन कोई निबाहु। नील पर्वत के शिखर के समान शरीर वाले उस सुअर को देखकर राजा घोड़े को चाबुक से लगाकर तेजी से चलाया और सुअर को ललकारा कि अब तेरा बचाव नहीं हो सकता। आवत देखी अधिक रवबाजी चले बराह मथुर गति भाजी। तुरत किन्न निरपसर संघा आना मही मिली गयऊ बिलोकित बाना। ताकी तीर महिष चलावा करी छल सुअर शरीर बचावा। प्रगट दुराओ जाई मृग भागारी सबू बस भूप चलऊ संग लागा। राजा तकर कर तीर चलाता है परंतु सुअर छल करके शरीर को बचाता है। वह पशु कभी प्रकट होता है कभी छिपता हुआ भाग जाता है और राजा क्रोध के वश उसके साथ यानी उसके पीछे चला जाता है। गयऊ दूरी घन गहन बराहु जहनाहीन गजबाजी निबाहु। अति अकेल बन विपुल कलेशु तदपि न मृग मग तजई नरेशु। सुअर बहुत दूर ऐसे घने जंगल में चला गया जहाँ हाथी घोड़े का निवाह तक नहीं था। राजा बिल्कुल अकेला था और वन में क्लेश भी बहुत होता था। फिर भी राजा ने उस पशु का पीछा नहीं छोड़ा था। कोल बिलो की भूप बड़या धीरा भागी बैठे गरी गुहा गभीरा। अगम देख निर्पयति पछताई या फिर महाबन पर भुलाई। राजा को बड़ा धैर्यवान देखकर सुअर भागकर पहाड़ों को एक गहरी गुफा में जा घुसा। उसमें जाना कठिन देखकर राजा को बहुत पछता कर लौटना पड़ा और उस घोर वन में वहाँ रास्ता भूल गया। खेद किन्ह छुति
तृषित राजा बाजी समेत खोजत व्याकुल सरित सरा जल बिनु भयउ अचेत। बहुत परिश्रम करने से थका हुआ राजा घोड़े समेत भूख प्यास से व्याकुल राजा नदी तालाब खोजता फिरता पानी बिना बेहाल हो गया था। अब फिरत विपिन आश्रम एक देखी तहाँ बस निर्पित कपट मुनि ऋषि जासु देश निर्पलीन छड़ाई समर सेम तज गय पराई।